हाय दोस्तों, वेलकम टू द चैनल नॉलेज इंजीनियर। मेरा नाम है अमित कश्यप और आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल पे। अगर आपने बोया माइक अपने लैपटॉप के साथ अटैच कर लिया है और रिकॉर्डिंग के दौरान आपको काफ़ी बजिंग साउंड सुनाई देती है, तो उसको सॉल्व करने का बहुत ही सिंपल तरीका है। ऑलरेडी अवेलेबल है वो OBS के अंदर। वो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ थोड़ी देर में ही। और एक और चीज़, अगर आपने बोया माइक अटैच नहीं किया, आप नहीं कर पा रहे हैं या नहीं हो रहा है, तो उससे रिलेटेड मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है। ऊपर आई बटन पर आप देखेंगे तो आपको मिल जाएगी, वहाँ पर मैंने लिंक दे दिया है। सेकंड चीज़, अभी इस इंट्रो के बाद जो भी आप मेरी वर्ड्स सुनेंगे, वो सारी की सारी वॉइस मैं बोया माइक से जो है रिकॉर्ड करूँगा और कंडेंसर माइक का यूज़ नहीं करूँगा। और हाँ, इस कंडेंसर माइक से रिलेटेड मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है। अगर आप इसको परचेज करना चाहें तो इसका रिव्यू मैंने किया था, उसकी अनबॉक्सिंग वीडियो ऊपर आई लिंक पे आपको दिख जाएगी, वहाँ पे जाके क्लिक करके आप इसको देख सकते हैं। सो विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम, लेट अस मूव टू द कंप्यूटर स्क्रीन। सो दोस्तों, ये आ गए हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। और कंप्यूटर स्क्रीन पे अगर आप सुन रहे हैं इस टाइम पे जो वॉइस, वो बोया माइक के थ्रू आ रही है। इनफैक्ट मैंने जगह चेंज कर दी है। मैं एक ऐसी जगह पे हूँ जहाँ पे काफ़ी नॉइज़ है। इनफैक्ट मैं एक फर्स्ट फ्लोर पे बैठा हूँ। बिल्कुल नियर बाय एक स्ट्रीट है जहाँ से कोई भी स्ट्रीट वेंडर गुजरे या फिर कोई बाइक गुजरती है तो उसकी भी वॉइस कैप्चर हो रही होगी। यहाँ पे एक फ़ैन है, उसका भी शोर आपको आ रहा होगा। अभी ये स्ट्रीट वेंडर की वॉइस भी आपको आ रही होगी। इतनी वॉइस के अंदर भी जो है बोया माइक ऑलरेडी सेंसिटिव है, वो कैच करता ही है। तो हम इसके अंदर भी सेटिंग ऐसी करेंगे सो दैट ऐसी वॉइसेस को बिल्कुल मिनिमाइज किया जा सके। बिफोर वी गो हेड, एक चीज़ मैं बता दूं कि अभी ये वाला जो चीज़ आप देख रहे हैं मेरे हाथ में, दिस इज़ अ कैप्चर कार्ड। इसकी कॉस्ट अप्रॉक्सीमेटली 700 रुपीज़ की है। इनफैक्ट अगर आप ये लगा लेते हैं तो बजिंग साउंड और कम हो जाती है। बात करें साउंड कैप्चर कार्ड की, इसकी अनबॉक्सिंग मैंने ऑलरेडी की हुई है। अगर आपने नहीं देखी है तो ऊपर आई लिंक पे मैं इसका लिंक दे दूंगा, उसको जाकर आप जो है इसको देख सकते हैं। मैं इसलिए इसको यूज़ करने का आपको प्रेफरेंस इसलिए दूंगा क्योंकि इसके अंदर अगर मैं बैक साइड से आपको क्लोजअप दिखाऊं तो इसके पीछे यहाँ पे तीन जो है इन दिए होते हैं, विच आर माइक, हेडफोन और माइक और हेडफोन बोथ। तो गेमिंग के लिए और रिकॉर्डिंग्स के लिए बहुत बढ़िया है। इसकी साउंड एक्चुअली में अगर आप इसके थ्रू अगर आप अपनी साउंड रिकॉर्ड करेंगे तो ज़्यादा बेहतर आएगी। कैसी आएगी वो भी मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन अभी मैं बात करूँ तो अभी मैंने क्या किया है, अपना बोया माइक डायरेक्टली लैपटॉप के साथ ऑक्स में कनेक्ट कर लिया है। अब मैं बोलना एकदम बंद कर दूंगा तो आपको पता चल जाएगा कि जो भी नॉइस यहाँ पे हो रही है वो कहाँ दिखेगी। इफ़ यू सी राइट हेयर, इस साइड पे नीचे अगर आप देखेंगे तो जब मैं बोलना बंद करूंगा तो ऑडियो इनपुट कैप्चर का जो बार है वो हिल रहा होगा। सो व्हेन आई स्टॉप स्पीकिंग तो जो बार हिल रहा है वो आपको बजिंग साउंड क्लियरली सुनाई दे रही होगी। इनफैक्ट अभी कोई भी शोर आएगा तो वो ये बार और बढ़ जाएगा। तो वट वील हैव टू डू इज, हमें इसी को मैनेज करना है। वो कैसे मैनेज होगा वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सो वट आई विल डू इज, आपको क्या करना है, यहाँ पर ये जो आपका ऑडियो इनपुट कैप्चर है इस पर राइट क्लिक करना है। यू विल हैव टू क्लिक ऑन फिल्टर्स। तो ये फिल्टर ओपन हो गया। इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ ताकि बताने में आपको आसानी हो। सो ये फिल्टर यहाँ पे ओपन हो गया। अब आपको दोनों चीज़ों को बड़े ध्यान से देखना है, फिल्टर्स को और ये जो इस साइड पे अगर आप जो देख रहे हैं जो बार है ऑडियो बार, उसको भी ध्यान से देखेंगे। बट आई विल डू इज, हम यहाँ पर ऑडियो फिल्टर में एक यहाँ प्लस दबाएंगे एंड वी विल क्लिक ऑन नॉइज गेट। नॉइज गेट पे क्लिक कर देंगे। अब ओके दबाने से पहले मैं बिल्कुल चुप हो जाता हूँ सो दैट हमारा जो कंप्यूटर है वो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर ले कि बजिंग साउंड कौन कौन सी आ रही है, जिसको हम स्टैटिक साउंड बोलते हैं। सो व्हाट आई डू इज आई स्टॉप टॉकिंग और उसके बाद मैं ओके का बटन दबाऊंगा तो आपको पता चल जाएगा कि नॉइज गेट ने क्या काम किया है। सो इफ यू सी, हमारे नॉइज गेट लगा देने के बाद क्या हुआ, जो बजिंग साउंड, जो स्टैटिक साउंड थी वो बंद हो गई। इनफैक्ट अगर आपने सुना हो, उसी टाइम पे एक बाइक यहाँ से निकल के गई है जिसकी वॉइस जो है कैप्चर हुई है, क्योंकि वो यहाँ पर आप देखेंगे ओपन थ्रेशोल्ड और क्लोज थ्रेशोल्ड जो लिखा हुआ है। ओपन थ्रेशोल्ड का मीनिंग है कि वॉइस साउंड का जो गेट है वो तब खुलेगा जब कोई भी वॉइस -26 डेसिबल से ज़्यादा होगी। और अगर 32 डेसिबल से ज़्यादा चली जाएगी वॉइस तो उस वॉइस को वो ऑटोमेटिकली मिनिमाइज कर देगा नॉइस गेट। तो दिस इज वन थिंग। लेकिन अगर आप ध्यान से नोटिस करें, द मोमेंट आई स्टार्ट स्पीकिंग, जब मैं बोलना शुरू कर देता हूँ तो पीछे की जो वॉइसेज है वो भी रिकॉर्ड होती हैं। यानी कि जब गेट खुलता है तो छोटी वॉइस जो आ रही हैं वो भी आने लगती हैं। ऐसा नहीं है कि 26 के नीचे आएगी नहीं। एक्चुअली जैसी 26 डेसिबल से ऊपर हुई मेरी वॉइस, तो मेरी वॉइस प्लस जो जो पीछे की जो साउंड्स हैं वो सब कैप्चर हो रही हैं। इससे भी बेहतर वॉइस आप ले सकते हैं। उसके लिए आपको एक फ़िल्टर और ऐड इसमें करना है। मेरे हिसाब से जिनके जो ऐसी जगह पे रहते हैं जहाँ पे साउंड जो है जैसा शोर कम है,
उनके लिए नॉइज़ गेट से ही काम हो जाएगा। लेकिन अगर आप और बेहतर चाहते हैं, अगर आपका ऐसी सराउंडिंग में जहाँ पे शोर ज़्यादा है, तो यू व्हाट वी विल हैव टू डू इज़ कि वापस यहाँ पे हम प्लस का बटन जो है क्लिक करेंगे एंड वी विल क्लिक ऑन, इधर आएंगे नॉइस सप्रेशन। नॉइस सप्रेशन पे क्लिक करते ही आपको पता चल जाएगा, देखिएगा। और यहाँ पे मैं ओके का बटन दबा रहा हूँ और यहाँ पर अगर आप देखेंगे हायर क्वालिटी जो लिखा है, इसको क्लिक करके आई विल क्लिक ऑन लो सीपीयू यूसेज। सो अभी नॉइस सप्रेशन बाय डिफॉल्ट 30 की है। व्हाट आई विल डू इज मैं इसको थोड़ा सा इंक्रीज करता हूँ और इसको लेके जाता हूँ 20 तक। सो अभी जो आप वॉइस सुन रहे हैं, ये नॉइस सप्रेशन मैंने 20 कर दिया है। इसके अंदर क्या हो रहा है कि -20 डेसिबल तक की जो वॉइसेस है उनको सप्रेस कर दिया जा रहा है। यानी कि जो हमने 26 का रखा हुआ है, यानी कि 26 वाला जो मैंने आपको यहाँ पे बताया था नॉइस गेट पे, ये जो आप देख रहे हैं ओपन थ्रेशोल्ड, तो ओपन थ्रेशोल्ड 26 है। लेकिन -20 तक की जो वॉइसेस होंगी सारी, उनको जो है ऑलरेडी सप्रेस कर दिया जाएगा यूजिंग दिस नॉइस सप्रेशन। तो इससे आपको समझ आ जाएगा कि जब मैं बोल रहा हूँ तो छोटी छोटी वॉइसेस भी जो है वो अब नहीं आ रही होंगी। इनफैक्ट जैसे अभी एक बात करूँ, एक स्ट्रीट से एक बाइक गुजरी है, तो पॉसिबली वहाँ थोड़ी सी वॉइस डिस्टॉर्ट हुई होगी। अदरवाइज आपकी रिकॉर्डिंग ऐसे विदाउट बजिंग साउंड कैप्चर होने लगेगी यूजिंग बोया माइक। तो ये तो था कि बोया माइक आपने अगर अटैच कर लिया और अगर आपने ये सेटिंग कर ली तो आपकी वॉइस कैसी आ रही है। सो व्हाट नेक्स्ट आई विल डू एक्सप्लेन इज कि जो साउंड कार्ड आप देख रहे हैं, इस साउंड कार्ड के थ्रू आपको जो है वॉइस में सुनाने जा रहा हूँ। तो इस साउंड कार्ड का जो है प्रेफरेंस, मेरी प्रेफरेंस रहती है कि आप ये वाला साउंड कार्ड यूज करें, क्योंकि इस साउंड कार्ड से काफी सारी चीजें हैं जो सॉल्व हो जाती हैं। जैसे अभी हमने नॉइज गेट लगाया, नॉइज गेट लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, सिर्फ नॉइज सप्रेशन लगाइए एंड थिंग्स वुड बी बेटर। सो व्हाट आई विल डू इज नेक्स्ट स्टेप जो मैं अटैच करने जा रहा हूँ, इसको अटैच करते हैं और तब आप सुनिएगा विदाउट एनी फिल्टर्स आपको वॉइस कैसी आती है। सो दोस्तों, जो अभी आप वॉइस सुन रहे हैं, ये वाली वॉइस जो है साउंड कैप्चर कार्ड के थ्रू आ रही है। तो आपको दोनों वॉइसेस में डिफरेंस पता चल गया होगा कि अगर हम डायरेक्टली बोया माइक को लैपटॉप से अटैच करें या फिर इसके साथ अटैच करें तो वॉइस कैसे आती है। तो दोनों में से कौन सी वॉइस आपको बेहतर लगी, मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। अपार्ट फ्रॉम दिस, यहाँ पे ऑडियो कैप्चर जो आप देख रहे हैं, इस पर मैं राइट क्लिक करता हूँ एंड आई क्लिक ऑन फिल्टर्स। तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि कोई भी फ़िल्टर अभी लगे नहीं हुए हैं, फिर भी कोई बजिंग साउंड यहाँ पे शो ज़रूर होती है। वो यहाँ पे अगर मैं नीचे देखूँ तो आपको बार में शो हो रहा होगा ऑडियो कैप्चर का जो बार आ रहा है। मैं बोलना बंद कर दूंगा तो वहाँ पे बजिंग साउंड आ रही है। सो इसको अगर हम यहाँ पे प्लस करें एंड विल क्लिक ऑन नॉइस सप्रेशन, इस पर सिर्फ एक नॉइस सप्रेशन वाला फ़िल्टर लगा देते हैं। क्लिक ऑन सीपी यूजेज। सो अब आप वॉइस देख सकते हैं कि वॉइस कैसी आ रही है। बट आई विल डू इज़ की जो -30 डेसिबल है, इसको मैं बढ़ाकर -20 करने जा रहा हूँ। सो आप देखेंगे -20 करने के बाद जब मैं कुछ बोल नहीं रहा था तो ऑडियो इनपुट कैप्चर जो है वो बिल्कुल भी बार हिल नहीं रहा था। सो दिस इज़ हाउ दिस कैन बी डन। एक बेटर बात इस वाले साउंड कैप्चर कार्ड की ये है कि आप देख रहे हैं मैंने हेडफोन भी लगाए हुए हैं, तो आई कैन हियर माई वॉइस। तो इसलिए अगर आप वो ऑक्स वहाँ लगा देते हैं तो खुद आप अपनी वॉइस बाद में सुन पाते हैं आफ्टर रिकॉर्डिंग। वेर एज अगर आप ये वाला कैप्चर कार्ड खरीद लेंगे तो आप अपनी रिकॉर्डिंग जो है हैंड टू हैंड सुन सकते हैं कि वॉइस कैसी आएगी, उसके बाद आप अपनी रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते हैं। सो दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दिस इज़ अमित कश्यप साइनिंग ऑफ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो दोस्तों।